यूदो बॉलिवूड इंडस्ट्री में बहुत से हैंसम और टालेंटद अभिनीता है जो कि अपनी रियर लाइफ में एक केरिंग और लविंग पती है जो अपनी पत्नी पर हमेशा प्यार लुटाते हुए उनके नकरों को उठाते हुए नजर आते हैं लेकिन दोस्तों कि आ अपनी पत्नी की सबसे जयादा कियर करता है लुटाता है तो आज हम आपको बॉलिवूड के उनसा यह पत्नी पर प्रियांका चोपड़ा को भी बहुत ही ज़ादा खुशकते हैं और अक्सर ये अपनी पत्नी के साथ घुमते फिरते हाथों में हाथ डाले हुए उनकी केर करते दिखाय देते हैं और सबके सामने उन पर प्यार लुटाने में जरा भी हिचक जाते नहीं है बॉलिवूट के वर्सिटाइल आक्टर राजकुमार राओ ने भी अपनी लॉंग टर्म गॉल्फ्रेंड पत्रलेखा से शादे की हैं जिनसे बेहत प्यार करते हैं और जिनके हमेशा क्यार करते हुए उनका खयाल रखते हुए नजराते हैं जहां इने देकर पता चलता है कि अपनी पत्नी से कितना प्यार करते हैं बॉलिवूट के हैंसुम अभिनेता वरुन धवन ने अपनी लॉंग टाइम गर्फ्रेंड नताशा दलाल से शादे की हैं जिनसे ये इतना प्यार करते हैं कि ये किसी के भी सामने अपना प्यार छुपाते नहीं हैं बलकि हमेशा से जादा परवा करते हैं नमबर त्री विकी कोशल बीद सर्जकल स्ट्राइक और राजी जैसे फल्म में काम करके मशुर होय अभिनेता विकी कोशल ने बॉलिवुड की सबसे खुबसूरा तभिनेत्री केटिना कैफ से शादि की है जिन्हें पाकर तो विकी कोशल धन्य ही हो गए हैं तभी तो ये अपनी पत्नी को राजकुमारी की तरह रखते हैं और उन पर बेहिसाब प्यार लुटाते हैं बॉलिवुड के एनर्जाटिक स्टार रनविर सिंग ने बॉलिवुड की बेंतहां खुबसूरा तभिनेत्री दिपी का पादुकोंट से शादि की है जिनसे रनवीर अपनी जान से भी जादा प्यार करते हैं इसलिए तो ये उन पर किसी भी फंक्शन और अवार्ट शो में भी अपना बेशुमार प्यार लुटाते हुए और उन्हें लार प्यार करते हुए नज़र आते हैं ये अपनी पतनी आलियाभट से बहुत प्यार करते हैं जिनका ये प्यार संभाले नहीं संभल रहा है जैसा कि आपने देखा ही होगा कि जब ये शादि करके घर के बाहर आये थे तो इन्होंने अपनी पत्नी को सब के सामने किसी की परवा किये बिना गोद में उठा लिया था जिससे साफ जाहिर होता है कि रनबीर कपूर ही वो अभिनेता है जो अपनी पत्नी पर सबसे ज़दा प्यार लुटाते हैं तो दोस्तों आपको इन सभी अभिनेताओं में से कौन सभी अभिनेता पती के रूप में ज़्यादा केरिंग लगता है आप हमें उनका नाम कॉमेंट करके ज़रू बताएं और ऐसी ही तमाम खबरे पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले